So hi everyone, we are in JNU campus and now we'll be taking the reviews of the student ki how they feel into the campus or jaisa bhi hai, what is the environment into JNU or kya unki expectations fulfill ho pai by you know the accommodations hai yahan pe and the hostels and everything whatever they get here, are the facilities apt and unko kaisa feel hota hai, we have to ask them. Okay, so here we have Kusum and Mansi. So hi Kusum, hi Mansi. So Kusum is from English department. So hi Kusum, what do you feel about the you know environment into your department or kaisa kya hai pura structure? The environment is so liberal. Matlab, it let us be whatever we are. It is not like ki it is apni identity ko chupao ya fir kuch aisa. Hum apni identity ko represent kar sakte hain. Hum apni khud ko representation karne ke liye English department is for that. And if we talk about the environment of JNU, so the campus is so beautiful. If you will visit the campus, and it is even the safest thing I think in Delhi as well to be in JNU, because it will let a girl to visit or roam around the campus even during the night times. Exactly. So the nightlife, JNU is popular for its nightlife and lightning and all. Okay. So a girl can without any kind of hesitation can roam around the campus and explore the campus. So Mansi, how do you feel about it? Okay, so as my friend said, ki JNU ka jo campus hai wo bahut hi zyada khoobsurat hai. Aap piche dekh sakte honge boganvillea ke phool lage hue hain aur kafi shanti bhi hai yahan par aur bahut hi zyada pedon se bhara hua ek hara bhara campus hai. Aur jaise ki unhone bataya ki raat mein matlab hum log ko aise kabhi bhi safety issues nahi hue hain, safety concerns nahi hue hain. Aap JNU mein kahin par bhi jayenge to charon taraf aapko guards milenge. Ek cheez jo JNU ki bahut hi zyada popular hai aur bahut hi zyada special usko apne aap mein banati hai wo yahan ka dhaba culture. To JNU ka dhaba culture bahut hi zyada popular hai. ऐसे बोला भी जाता है कि यहाँ पे पढ़ा लिखा खाना मिलता है. तो बेसिकली जो टीचर्स होते हैं और जो स्टूडेंट्स होते हैं वो साथ में बैठकर जो है वो बातें करते हैं और एक मतलब एक ना कि कॉमन बात होती है बल्कि एक आइडियोलॉजिकल सेटअप वहाँ पर एक प्लेस होता है जहाँ पर टीचर्स और स्टूडेंट्स आपस में बातें करते हैं और काफ़ी कॉर्डियल माहौल होता है और जो स्टूडेंट्स और टीचर्स के बीच में जो रिलेशनशिप होता है या फिर जो भी जो फ्रेंडली बिहेवियर जो होता है वो काफ़ी अच्छा होता है जो कि JNU का अपने आप में एक खास संस्थान बना. सो लाइक सीइंग द हॉस्टल एरिया तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा वो एंड द मेस ऑल्सो. तो कैसा क्या फैसिलिटीज़ है, बिकॉज जनरली व्हेन वी थिंक ऑफ हॉस्टल लाइफ तो मेस के खाने से सबको प्रॉब्लम रहता है. कोई ऐसा नहीं होता कि हाँ भाई हमारा तो मेस बड़ा अच्छा है. ठीक है, हम रील्स वील्स भी देखते हैं कि ओके मेस का खाना ऐसा नशे काट लो इससे, सो थिंग्स लाइक दैट. तो खाना कैसा है यहाँ पर एंड द एकोमोडेशन जो भी हॉस्टल है आपका, फैसिलिटीज़ कैसी है वहाँ पर? JNU में रहने का एक बहुत ही खास बात ये होती है ना कि स्टूडेंट्स बाहर, अगर आप JNU कैंपस के बाहर है ना तो जो बाहर के हॉस्टल्स पीजीज वगैरह को आप अगर कंपेयर करेंगे JNU हॉस्टल से तो आपको एक बहुत ही ह्यूज डिफरेंस देखने को मिलेगा. पहली बात तो ये है कि यहाँ के अगर हम रूम्स की बात करें या फिर यहाँ के हॉस्टल फैसिलिटीज़ की बात करें तो यहाँ की हॉस्टल फैसिलिटीज़ काफ़ी अच्छी हैं. लाइक स्टूडेंट्स आ सकते हैं, आराम से जा सकते हैं, उनके पेरेंट्स भी रुक सकते हैं, ऐसे कोई भी लाइक इतना भी कुछ मतलब लोगों के ऊपर रोक टोक नहीं होती है. आराम से गर्ल स्टूडेंट जो है वो आके रह सकती हैं. और रही बात खाने की तो यहाँ पे थ्री टाइम्स मील प्रोवाइड किया जाता है लोगों को. तो ब्रेकफास्ट दिया जाता है, लंच दिया जाता है और डिनर दिया जाता है. और डिनर में भी लाइक वेराइटीज़ होती हैं, ऐसा ही नहीं कि सिर्फ नॉर्थ इंडिया का खाना ही बना रहे हैं. नॉर्थ इंडिया के साथ साथ में जो साउथ इंडिया है वहाँ का खाना भी दिया जाता है और हम लोग को जो नॉर्थ ईस्टर्न खाना है वो भी प्रोवाइड किया जाता है. तो एक हम देख सकते हैं कि खाने में भी एक डाइवर्सिटी है, जैसे कि यहाँ के स्टूडेंट्स में डाइवर्सिटी है वैसे कि खाने में भी डाइवर्सिटी. ओके, और खाने की क्वालिटी भी ठीक है. कि CVT का काफ़ी बोलते हैं कि बहुत हार्ड पेपर आता है एंड ये सारी चीज़ें. तो आपने जब भी JNU के लिए आप एस्पायर कर रहे थे एंड व्हेन यू वाज प्रिपेयरिंग फॉर दैट तो काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं स्टूडेंट के मन में कि कैसे प्रिपेयर किया जाए. तो आपने कौन कौन से सोर्सेज को रेफर किया, लाइक हाउ डू यू गेट द पैटर्न, क्योंकि बोलते हैं कि इसका तो पैटर्न ही बहुत अलग है, बहुत चेंज होता रहता है, डायनामिक सी चीज़ें हैं ये सारी. तो हाउ यू प्रिपेयर्ड फॉर द CVT पेपर? From English department, so first of all I read the history of English literature and after that we have to focus on some of the writings of prominent English writers like Shakespeare, Chaucer and all, and there are a lot of writers, right? So we have to look at some of the prominent works of those writers, like we have to know the characters, the summaries.
So for that summary and character, I refer to your channel only, ma'am. And so thank you so much for that. You gave me a kind of, you know, knowledge about different kind of literatures, different kind of novels, and that's it. And बेसिकली बच्चों को ये डाउट रहता है कुसुम कि हमें ग्रेजुएशन से प्रिपेयर करना स्टार्ट कर देना चाहिए या नहीं, या फिर कैसे प्रिपेयर करना चाहिए. सो व्हाट आर योर टेक्स इनटू इट कि ग्रेजुएशन से आपको सीयूटी के लिए प्रिपेयर करना चाहिए, या फिर ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट है जो आपका, जो भी सिलेबस है वो कितना आता है, तो कैन यू प्लीज़ टेल मी अबाउट इट. सो माय एटीट्यूड ड्यूरिंग माय ग्रेजुएशन टाइम वाज ठीक है, लेट्स ट्राई, अगर नहीं हुआ तो देखेंगे. जेएनयू वाज द फर्स्ट प्रायोरिटी, बट जेएनयू एंड डीयू एंड ऑल. तो मैंने अपने लास्ट सेमेस्टर से स्टार्ट करा था पढ़ना, तो और उसमें फर्स्टली आई प्रेफर टू द हिस्ट्री पार्ट फर्स्ट, देन लिटरेचर एंड ऑल दैट लिटरेरी थ्योरी एंड ऑल, एंड फिर उसके बाद नॉवेल्स. हमें जैसे हम हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, तो हिस्ट्री में डिफरेंट काइंड ऑफ एजेस कम इन इंग्लिश, तो हमें उन सब राइटर्स के मेन वर्क्स को हमें रेफर करना पड़ता है, जैसे समरीज एंड ऑल. तो समरीज के लिए वी कांट रीड ईच एंड एवरी टेक्स्ट, राइट? एग्जैक्टली. हमें उसके लिए यूट्यूब चैनल्स की हेल्प लेनी पड़ती है, गूगल की हेल्प लेनी पड़ती है, एंड डिफरेंट काइंड ऑफ साइट्स आर देयर. तो जो मैंने नॉवेल्स का बात था, तो नॉवेल्स जैसे हम इंग्लिश में, मेरा इंग्लिश ऑनर्स ही था, तो हमने जो मेरा कॉलेज भी डीयू से ही हो रखा है ग्रेजुएशन, तो हमें वहाँ पे खुद डिफरेंट नॉवेल्स पढ़नी पड़ती थी. तो किरण आपका ही चैनल था जिससे मैंने अपनी ग्रेजुएशन कम्प्लीट करी थी. इट वाज सो हेल्पफुल. तो वहाँ से थोड़ा बहुत कॉन्टेक्स्ट मिला था मुझे, और वहीं से आपके चैनल से मैंने समरीज वगैरह पढ़ी राइटर्स की. और उसमें हमें ब्रिटिश लिटरेचर ही नहीं, इंडियन लिटरेचर चाहिए, अमेरिकन लिटरेचर चाहिए, और मेनली तो ब्रिटिश लिटरेचर होता ही है, पर अमेरिकन लिटरेचर एंड इंग्लिश, इंडियन लिटरेचर इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. तो उसके लिए आपका चैनल था, और उस गूगल पे अलग अलग साइट्स हैं, उसमें समरीज तो आई जाती है, तो उसमें हमने उस पर रेफर किया था. और समरीज पढ़ने का मोटिव ये होता है कि कैरेक्टर्स, वी हैव टू फोकस ऑन द मेन कैरेक्टर्स ऑफ द नॉवेल्स, और उसकी स्टोरीज भी पता होनी चाहिए. तो और जो मेन वर्क्स हैं, किस टाइम पीरियड पे ये वर्क लिखा गया और किसने कौन सा वर्क लिखा, हमें इस चीज़ पे फोकस करना पड़ता है. तो हाँ, मेरा तो ग्रेजुएशन के टाइम पे लास्ट सेमेस्टर से मैंने स्टार्ट कर दिया था, उसके बाद मिल गया. ओके, सो कुसुम, लाइक व्हाट आर योर सजेशंस फॉर आवर व्यूअर्स कि उनको कैसे क्या करना चाहिए, एंड व्हाट दे शुड डू इनटू द प्रिपरेशन? ओके, सो फर्स्टली यू शुड रेफर टू द हिस्ट्री पार्ट ओनली. हिस्ट्री जो है वो लार्ज एरिया कवर करती है, फिर उसके बाद लिटरेरी थ्योरी, देयर इज अ सिलेबस यू नो, तो उसमें हम रेफर कर सकते हैं. एंड इट ऑल्सो टॉक्स अबाउट द काइंड ऑफ वेटेज पर्टिकुलर थिंक अबाउट. तो उसमें पहले तो हिस्ट्री पे फोकस करो, और हिस्ट्री को अपनी इंग्लिश लिटरेचर की हिस्ट्री को तो जानना ही पड़ता है. फिर उसके बाद नॉवेल्स वगैरह पे जाओ, नॉवेल्स की समरीज पे जाओ, कैरेक्टर्स पे जाओ, लिटरेरी थ्योरी वाले पार्ट पे जाओ. लिटरेरी थ्योरी, लिटरेरी क्रिटिक, मेनली थ्योरीज पे ही आता है कि कौन किसने मार्क्स ने कौन सी थ्योरी दी, और मार्क्सिस में कितने कितने क्रिटिक्स थे, कितने राइटर्स थे, जैसे देयर आर डिफरेंट काइंड ऑफ राइटर्स, राइट? तो मार्क्स के अलावा भी बहुत सारे थे, तो उसमें हमें फोकस करना पड़ता है. और उसके बाद अभी तो शायद चेंज हुआ है सीयूईटी का जो पैटर्न था. तो आवर लास्ट क्वेश्चन इज कि आपके सजेशंस क्या रहेंगे जो भी स्टूडेंट्स अभी अपने बैचलर्स कर रहे हैं, तो उनके लिए व्हाट आर योर सजेशंस कि उनको क्या करना चाहिए? यू नो, एक डिलेमा रहता है हमेशा एक बैचलर्स के स्टूडेंट के मन में कि वो फेस्ट लाइफ एंजॉय करें, या फिर कैसे कैसे सीयूईटी प्रिपेयर करना है अगर आपको मास्टर्स में लेना है, या फिर कैसे क्या उनका अप्रोच रहना चाहिए. सो व्हाट आर योर सजेशंस ऑन टू इट? ओके, तो सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि ग्रेजुएशन का दिन बार बार नहीं मिलता, तो आप इंजॉय करिए. लेकिन क्या है ना कि जैसे आपको सीयूईटी की डेट पता चल जाए ना, तो उससे कुछ महीने पहले तक, जैसे लाइक आप 6 मंथ्स निकाल सकते हैं अपनी लाइफ में से, कि 6 महीने आप ज़्यादा मत पढ़िए, बट 2-2 घंटे कंसिस्टेंसी बेस पर आप अगर देंगे तो काफ़ी हेल्प हो जाएगा. फिर आपको लास्ट में एकदम से सारा कुछ पढ़ने को नहीं रहेगा, और आप एक लाइक एक मोड में चले जाएंगे ना.
पढ़ने के मूड में आपकी कंसिस्टेंसी भी बनी रहेगी। तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि आप अपनी ग्रेजुएशन लाइफ को फुलेस्ट इन्जॉय कीजिए, मगर अगर आपको सी यू टी देना है और अगर आप सच में सोच रहे हैं कि आपको जे एन यू आना है तो थोड़ा सा उस पर थोड़ा सा अपनी सी यू टी पर भी फोकस करिएगा, और ज़्यादा नहीं, बस 2 घंटे दीजिए तो इतना मैक्सिमम होगा। ओके ओके, सो बैचलर्स भी इन्जॉय कीजिए, साथ में थोड़ा सा पढ़ाई भी कीजिए तो बैलेंस बना के। अच्छा ओके गाइज, थैंक यू सो मच फॉर योर सजेशंस। ओके बाय बाय। इतना ही जीके बस हमारा। अंदर इसके जेल वाला भी है बिल्कुल, और अंदर क्या दिखा है, मैं कह रहा हूं इस नंबर पे कॉल कीजिए। ओह लेट अस सी दैट। और यहां हम लोग ऐसा वाला कि ऐसे में हम लोग आ गए हैं फ्रॉम कुछ बैठने का वैसे नहीं बनाते। देखो ये है ना बैठने वाला, ठीक है ये देखो आजकल बच्चे लोग यहाँ पे रात को आते हैं हैंग आउट करने के लिए, और जैसे आप एविडेंस भी देख सकते हैं वहाँ पर लकड़ी जो है वो जली हुई डली थी, तो मोस्टली वॉइस जो है वो यहाँ पर आते हैं हैंग आउट करने के लिए, गर्ल्स पे आती हैं। और ये बेसिकली ओपन थिएटर है, और पहले इसका कुछ यूज़ होता होगा ऑफकोर्स, अगर जे एन यू में तो कुछ ना कुछ यूज़ के कारण इसको बनाया होगा, बट अब इसका ज़्यादा यूज़ नहीं होता, और फिर कैंपस में कोई भी इसका यूज़ नहीं करता। अब देखिए ये आजकल जे एन यू के बच्चे हैं गार्बेज फेंक के गए हैं इधर, तो इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट टू एवरी वन हु इज़ वॉचिंग आउट दिस वीडियो कि प्लीज़ इस तरह के गार्बेज ना फैलाएँ और थोड़ा सा मान मर्यादा रखें जे एन यू के। देखिए क्राइम पेट्रोल कम देख रहे अरे भाई ओके क्या करो तुमको गोश्त करा दो निकलो मेरी लाइफ से जो तुम मनुष्य का कुछ कर ये रिकॉल मत करना ये सच्ची कहो बढ़ेगा फील्ड क्योंकि एक घंटे तो रास्ते पे लगेंगे इतना नहीं और बड़ा है आंटी बोली ऑल राइट गाइस, सो दिस इज माई सेकेंड व्लॉग, यू नो एक और मैंने अपलोड किया था। देखो मुझे आता नहीं है यू नो व्लॉगिंग एंड ये सब करना, आई वॉज द कैमरा पर्सन, आई वॉज स्पीकिंग, देन आई वॉज रिकॉर्डिंग देम, तो ठीक है I was the one doing this all, तो वो नहीं हो पा रहा था, but still we somehow managed to do so। ठीक है हमने एक मिनट पहले सारा स्क्रिप्ट भी क्या ही तैयार किया, we just started, you know, कैमरा खोल के बस शुरू हो गए हम। ओके सो प्लीज़ डोंट जज मी, ठीक है मेरी इतनी प्रोफेशनल स्किल्स नहीं है, बट हाँ आई ट्राई टू रिकॉर्ड द थिंग्स कि आपको कैसे सी यू टी को प्रिपेयर करना चाहिए, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट था बिकॉज आपके सवाल भी आ रहे थे काफ़ी सारे। That's it, and then you guys were asking about the campus, तो वो भी थोड़ा सा हमने इसमें ट्राई किया है बताने का। If you want कि मैं अच्छे से कवर करूँ तो please do let me know in the comment section, and I repeat I'm not a professional vlogger, तो वो तो skills judge ही नहीं करना है किसी को, ठीक है। All right, so that's it about the video।